काला आया तू ओए होए होए क्या ही बात है यार। पेंदी पढ़ाना था तू। अल्हम्दुलिल्लाह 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 काम करने लगे स्टार्ट। पहली गल लगती पी टाइम हो गया 1 रात 2 बजे तक काम करना है। लेट उठी है सो तो काम करना दोबारा वाला आया था काम तेरा शुरू थी ना पे स्टार्ट गड्डी वाला जैसा एक सिंगल कोट करना है 4 गड्डियाँ उस बाद डबल कोट शुरू करना है वायरिंग उसका देना है इंशाल्लाह अल्लाह के फजल करना। डंपर लग गया डंपर लगता पे इंशाल्लाह करोना पे नहीं हर टाइम तो मोबाइल वीडियो बना के मामा पत्थर है इसको उतारो ये टूट गया है। जैंट से ला के ना क्लियर करके ना पे जैंट मुझे गर्म हो रहा है ये रिपेयरिंग लेने पे जैंट डंपर साढ़े का नट टूट गया होने सही से खलो गया डंपर चेक नहीं किया चेक शाफ्ट डाल के नट टूट गया डंपर का नट वो नजर पे काम करिए लेकिन लगा के खाने अद्धी करी लेती है सारी मशीन होती है चलो थोड़ा पानी ने पी लिए पानी पी के बैठे हैं फिर ट्रैक गड्डी ले करके दिन तो उस बाद हम एक गड्डी बड़ी लग सारी थे अन करीब सारी वायरिंग चार गड्डियाँ वायरिंग हो गई बी एंड वायरिंग का मतलब डबल कोट जी ये मशीन खराब हो गई नटी फट गई थी तो माल साल जम गिट हो गया रात 10 बज गए आ गया साढ़े चैनल सब्सक्राइब कर दो पहले कर दो जल्दी अल्लाह हाफिज़।